राम मोटर्स है गाइस, रियल व्हील वाली बेयरिंग, जो कि ये देखो कितनी साउंड कर रही है। घुमा रहे थे, काफ़ी साउंड आ रहा था इसमें, और हमने ये सब खोल रखा है इसका। ये देखो, ये मैंने ये खोला पहले, मैं बेयरिंग ही दिखा देता हूँ आपको सीधा। ये देखो क्या हालत हो रखी है इसके बेयरिंग की। तो साउंड आप सोच सकते हो कैसा साउंड होगा, एकदम बहुत ज़्यादा ही साउंड कर रहा था ये। अब हम इसमें जल्दी बेयरिंग रिप्लेस कर देते हैं, और इसके अंदर देखो कितना सारे टूटे हुए हैं पार्ट्स और कितना डस्ट है। और वो वाला जो बेयरिंग है वो भी ख़राब है, क्योंकि ये बेयरिंग इसकी हालत ऐसी है तो उसकी इससे डबल होगी, तो इसलिए आप डालते हैं फटाफट ये बेयरिंग। A few moments later. अब हमने डाल दिया इसके अंदर, अब ये फिट हो रहा है। अब देखो कोई भी साउंड नहीं है इसमें, नहीं तो पहले ऐसे घुमाने में बहुत ज़्यादा तेज़ साउंड आती थी। लगा ये फुल टाइट हो गया है, अब कोई भी साउंड नहीं। रुक जा और बताओ, सब बढ़िया। एक बात बता, हाँ वो लड़का बाइक के मिस्त्री बढ़िया। एक स्टार्ट कर 20 की स्पीड पे क्रूज कंट्रोल लगा। ये गाइस साउंड देखो, कोई भी साउंड नहीं है स्कूटर में, टकाटक है। ये हमने 20 की स्पीड पे क्रूज कंट्रोल लगा रखा है।